बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है आपके? ठीक हैं? अपने अपने घरों में खुश हैं? अल्लाह ताला आप सबको अपने अपने घरों में खुश रखे, हैप्पी रखे, आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। आज मैं चीज़ी टिक्का चिकन सैंडविच की रेसिपी लाई हूँ, जो बहुत टेस्टी बनता है और इजी भी है और बहुत टेस्टी भी बनता है। उसमें से इंग्रेडिएंट्स में शामिल है चिली फ्लेक्स, 1.5 टीस्पून रेड चिली पाउडर और थोड़ा सा सॉल्ट है, 1 ही टीस्पून सॉल्ट है और एक टीस्पून ब्लैक पेपर और ये खुश्क धनिया पाउडर 1 टीस्पून और गरम मसाला पाउडर 1 टीस्पून और ये मस्टर्ड पाउडर भी 1 ही टीस्पून है, 1.5 टीस्पून है। जो इसमें मैं सब चीज़ें इसमें मैं शामिल कर दूँगी। ड्राई मसालों में ये शामिल है। अब इसमें शामिल है लेमन जूस, मैंने 1.5 टेबल स्पून लिया है। सोया सॉस 1 टेबल स्पून, चिली हॉट सॉस ये भी 1.5 टीस्पून ही है। अब इसको मैं तमाम मसाले लगाकर मैरिनेट करूँगी 1 घंटे के लिए, ताकि तमाम मसाले इसमें जज़्ब हो जाएं। ये बच्चों के लंच बॉक्स में भी अच्छा लगता है। अपने हस्बैंड को भी आप लंच बॉक्स में दे सकती हैं ऑफिस के लिए, और बहुत हेल्दी भी है माशाल्लाह से, और टेस्टी भी है और स्पाइसी भी है फुल। रहीम व्यूअर्स, देखें चिकन को मैरिनेट करते सही। अब देखें मैंने इसमें थोड़ा सा ऑयल डाला था, तकरीबन 2 टेबल स्पून। इसको मैं बस थोड़ी देर के लिए इसको मैं कवर करके रख दूँगी, ताकि ये अपना चिकन का पानी में गल जाए। देखें इसको मैंने अब कवर कर दिया। 15-20 मिनट में ये गल जाएगा। ये देखें फ्रेंड, चिकन देखें ऑलमोस्ट बिल्कुल रेडी हो गया, गल भी गया और इसका मसाला भी बहुत मज़ेदार बना है, बहुत स्पाइसी, फुल स्पाइसी और बहुत टेस्टी। अब इसको मैं कोले का स्मोक दूँगी। ये देखें ताकि इसमें टिक्के का फ्लेवर आए। अब देखें ये भी बस कोला मैं हटाने लगी और ये मैं पेपर भी हटा रहा हूँ। अब मैंने इसको ठंडा करना है, फिर मैं आपको ब्रेड में लगाकर सारा चीज़ भी, ब्रेड, ये चिकन भी और एग भी लगाने हैं साथ, फिर लगा के मैं आपको दिखाऊंगी। फिर मेयोनीज बड़े मज़ेदार बनते हैं ये सैंडविच। चीज़ी भी, चिकन भी है, चीज़ भी है और माशाल्लाह से बहुत इसमें वज़ायत भी है और हेल्दी भी है ये सैंडविच। बच्चों को बना कर दें लंच बॉक्स में। अब मैं इसमें चिकन फिर लगाऊंगी। छोटे छोटे पीस करके ऐसे लगा लें।
इसके ऊपर फिर चीज़। इसके ऊपर ब्रेड। बड़ी आसानी से ये गार्लिक मेयोनीज बन जाता है, कोई इसका मेहनत नहीं है। छोटे छोटे पीस चॉप किया लहसुन, चंद कतरे उसके डाले लेमन जूस के, नमक डाला और काली मिर्च डाली और ये रेडी। सादा मेयोनीज ले लें और इसमें ये सब कुछ डाल दें। अब देखिए अंडा लगाऊंगी। टमाटो, प्याज, ब्रेड। अभी मैं इसको तवे के ऊपर सेकूंगी ताकि चीज़ जो सा मेल्ट हो जाए और मज़ेदार से चीज़ी सैंडविच बन जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बस देखिए मैं इसके ऊपर सैंडविच रखने लगी हूँ। दो दो रखूँगी। ओके, ये देखें व्यूअर्स, एक तरफ से मैंने पलटा दिए, अब दूसरी तरफ से मैं करूँगी। ये देखें, इसको भी ऐसे पलटा देना, पलट देना। ये देखें व्यूअर्स, ये देखें व्यूअर्स कितने टेस्टी, चीज़ भी मेल्ट हो गया और देखें चिकन भी कैसे, और कितने टेस्टी टेस्टी लग रहे हैं। मेरा तो दिल चाह रहा मैं अभी खा लूँ। फ्रेंड कितने टेस्टी चीज़ी चिकन टिक्का सैंडविच, कितने टेस्टी और यमी बने, और साथ फ्राई रखे हैं मैंने, साथ बोतल कोल्ड ड्रिंक, और क्या मज़ा दोबारा हो जाए। आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करना है और लाइक भी करना और शेयर भी करना है। अल्लाह ताला आप सबको अपने अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे। आमीन सुबह आमीन। अल्लाह हाफिज़।